صلی علی رسول کریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام دیکھنے والے بھائیوں کا السلام علیکم امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آپ دیکھ رہے ہیں سیوا انڈسٹری چینل اور آپ کا ہوسٹ ملک رمیز دوستو آج آپ کے لیے میں لے کے آیا ہوں سیوا چیمپئن اور یونائٹی پرائمیئر کا کمپیریزن آج ان دونوں کا ہم فرق دیکھیں گے ان دونوں میں کیا ڈفرینس ہیں دونوں کمپنیوں کی کیا چیزیں اچھی ہیں اور کیا بری ہیں میں یہ نہیں بتاؤں گا کہ اس کمپنی کا یہ فالٹ آپ کو خود ہی معلوم ہو جائے گا لیکن آپ کو یہ ضرور پوائنٹ آؤٹ کرتا جاؤں گا کہ اس میں یہ چیز انہوں نے اس چیز کی لگائی اور یہ چیز اس مٹیریل کی بنی ہوئی ہے آئیں ویڈیو شروع کرتے ہیں دوستو یہ یونائٹیڈ کا ٹائر ہے پانچ نٹ والا یہ شافٹ لگی ہوئی ہے اور اچھی زبردست چیز بنی ہوئی ہے اور یہی سیوا کا ٹائر ہے انہوں نے پانچ نٹ والی شافٹ لگائی ہوئی ہے دونوں کا ٹائر بالکل سیم ہے اور اس کے بعد یہ یونائٹیڈ کا مرگارڈ ہے ٹھیک ہے اس کے اوپر کچھ بھی نہیں انہوں نے لگایا اور یہ سیوا کا مرگارڈ ہے اس کے اوپر انہوں نے دو ہکس لگائی ہیں کہ کل کو آپ نمبر پلیٹ لگتی ہے تو ادھر آپ نمبر پلیٹ لگا سکتے ہیں ٹھیک ہے اس کے بعد آ جاتے ہیں ان کی لائٹ کی جانب یہ دیکھیں جی اس کی یونائٹیڈ کی لائٹ ہے اور اس کو ڈے لائٹ لائٹس نہیں لگی اور یہ اشارے ہیں یونائٹیڈ کے یہ سیوا والوں نے اشارے تھوڑے سے فینسی کر دیے ہیں اور ڈے لائٹ بھی لگائی ہیں یہ ڈے لائٹس ہوتی ہیں ایل ای ڈی چھوٹی چھوٹی لائٹس ہوتی ہیں ٹھیک ہے یہ دیکھیں جی یہ ڈے لائٹس ہیں اوپر والی ٹھیک ہے اور یہ اشارے ہیں بڑی زبردست چیز بنائی ہوئی ہے انہوں نے ڈبل ریڈیٹر سسٹم کے بنائے ہوئے ہیں ٹھیک ہے اس کے بعد یہ ہارن ہے ٹھیک ہے انہوں نے ایک ہارن لگایا ہوگا پیچھے ٹھیک ہے اس کے بعد آ جاتے ہیں ان کی شاخوں کی جانب یہ سیوا والوں کے شاخ یہ یونائٹیڈ کے شاخ ہیں اور وہ سیوا کے شاخ ہیں آپ کو دیکھنے بھی معلوم ہوگا کہ سیوا کے چوڑے ہیں شاخ اور یونائٹیڈ کے گول ہیں اب ان دونوں کی لینتھ دیکھتے ہیں کتنی لینتھ ہیں دونوں کی یونائٹیڈ بھائی جان یونائٹیڈ کی ناپے یہ دیکھیں جی یہ یونائٹیڈ کی ہے لینتھ جی ایک منٹ دیکھیں جی فنگر تھوڑی سائڈ تو کرو جی یہ 32 انچ کے شاخ ہیں یونائٹیڈ کے ہاں جی لالا جی سیوا دے ناپیو دیکھیں جی یہ 34 یعنی 34 ہی کہہ لیں آپ ایزی ہیں یعنی کہ 34 انچ کے شاخ ہیں ٹھیک ہے سیوا کے اور یونائٹیڈ کے 32 انچ کے ہیں اور اس کی گلائی بھی موٹائی بھی زیادہ ہے سیوا کی اور اس کی موٹائی بھی کم ہے اس کے بعد آ جاتے ہیں ونگز کی جانب یہ پلاسٹک کے ونگز لگے ہیں یونائٹیڈ کو اور سیوا کے اور یہ لوہے کے ونگز لگے ہیں ٹھیک ہے یہ آپ کو مضبوطی خود ہی معلوم ہو جائے گی دیکھیں ٹھیک ہے یہ آپ کو خود ہی معلوم ہو جائے گا کہ رمیز بھائی دونوں کو فین لگا ہوا ہے انجن کو ٹھنڈا کرنے کے لیے فین لگا ہوا ہے دونوں کو یہ یونائٹیڈ کو فین ہے اور یہ سیوا کو فین ہے اب آ جاتے ہیں اس کے انجن کی جانب یہ یونائٹیڈ کا انجن ہے ٹھیک ہے اور یہ سیوا کا ہے یہ یونائٹیڈ کا ہائی ٹیک کمپنی کا ہے ٹھیک ہے اور سیوا کا یونگ شنگ کا ہے جو ہونڈا 70 سزوکی اور سیوا یہ پاکستان کی وہاں تین کمپنیاں جو یونگ شنگ کا انجن امپورٹ کر کے لگاتی ہیں کیونکہ یہ تھوڑا ایکسپینسو ہوتا ہے اس لیے دوسری کمپنی نہیں لگاتی اب آ جاتے ہیں ان کے میٹر کی جانب دیکھیں جی یہ یونائٹیڈ کا میٹر ہے بہت ہی اچھا انداز میں بنا ہوا ہے اوپر فیول گیج ہے اور ایک طرف ایکسیلیٹر کا اور ایک طرف سپیڈ کا ہے نیچے والا میٹر ہوتا ہے یہ والا ایوریج نکالنے کے لیے پٹرول کی اور یہ سپیڈو میٹر ہوتا ہے ٹھیک ہے اس کے بعد یہ گیئر بتاتا ہے اور یہ اشارہ بتاتا ہے کہ آپ نے لیفٹ کی طرف جانے جانا یا رائٹ کی جانا اس کے بعد یہ دیکھیں جی اپنا یہ فرنٹ کا ویو ہے ٹھیک ہے اور اس کی یہ گریپ کی جانب بھی انہوں نے فین کا بٹن اندر لگا دیا ہے اچھی بات ہے یہ ہارن ہے ٹھیک ہے اشارے کے بٹن ہیں یہ لائٹ فل ڈم ہے یہ فلیشر چوک یہ یونائٹیڈ کا اس کے بعد یہ انجن آف والا شور سوئچ کسے کرتے ہیں اور یہ ہیڈ لائٹ کا بٹن ہوتا ہے اور یہ سلف کا بٹن ہوتا ہے اب جا جاتے ہیں سیوا کی جانب یہ سیوا کا اسپیڈو میٹر ہے دیکھیں جی یہ سیوا کا جو گیئر اوپر بتاتا ہے ٹھیک ہے اوہ
और ये एवरेज फ्यूल एवरेज निकालने वाला मीटर होता है, और ये स्पीडोमीटर, उसके बाद ये रेस वाला मीटर है, ये पेट्रोल गेज है, ठीक है। इसके बाद ये इशारों का बटन है, और यानी लेफ़्ट राइट बताता है कि आपने जिधर का इशारा लगाना है, ठीक है। ये न्यूट्रल की लाइट है, ये फुल लाइट जब ऑन करते हैं, ठीक है, ये हेडलाइट लाइट जब ऑन करते हैं, इसकी ग्रिप की जानी में आ जाते हैं। ये एमरजेंसी लाइट भी लगाई हुई है, जो कोई भी कंपनी नहीं लगाती है। एमरजेंसी लाइट यानी डबल इशारा जल जल जाते हैं। ये आपको मैं थोड़ा सा ये देखें जी, ये आपको ठीक है, ये डबल इशारे वाला बटन है, यानी कोई एमरजेंसी लाइट कहता है, कोई इशारा कहता है, ये यानी कि सिर्फ सीवा कंपनी लगा रही है और कोई भी नहीं लगा रही, ठीक है। ये डबल इशारे वाला बटन, हारन, ठीक है, ये इशारे, लाइट फोल्डिंग, और उसके बाद आ जाता है फ्लैशर, यानी गाड़ी को आगे से डिमर देने के लिए। ये सलफ का बटन लगा हुआ है, लाइट फुल डिम। उसके बाद ये इंजन का बटन है, और इधर आगे इन्होंने फ़ैन का बटन लगाया ग्रिप में, क्योंकि ये सिवा इंपोर्ट की पंखे के साथ करती है ना, इसलिए उन्होंने लगाया। अब आ जाते हैं इनकी बॉडी की जानब। ये यूनाइटेड का टूल बक्स लगा हुआ है, और सिवा का टूल बक्स अभी मेरे पास टाइम कम था, वो आपको नज़र आ रहा होगा कि लगाने वाला रहता है, ठीक है। मैंने ये इसका टूल बॉक्स सिवा का ये भरा हुआ है कोने में, अभी लगाने लगा था, तो मैंने कहा टाइम मिला है, कस्टमर कम है, चलो बना लो। इसके बाद आ जाते हैं, ये सिवा की चेसी डबल लगी हुई है, और ये यूनाइटेड की सिंपल चेसी है, एक सिंगल चेसी है जिसे कहा जाता है सिंगल, और ये हाई लो गियर वाला लीवर है, ठीक है। और यूनाइटेड का हाई लो गियर वाला लीवर आगे चेसी के साथ इन्होंने ऐड किया है। अब आपको मैं थोड़ी सी इसको प्रैक्टिकल काम थोड़ा सा बता दूं कि ये जो लीवर पीछे है ना, ये ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इसकी गरारी नहीं है इसके अंदर, और जो ये चेसी के साथ लगा हुआ है, इसकी गरारी है ना, जो इसकी गरारी टूट जाती है और मिलती नहीं है, ठीक है। ये मुझे आइडिया है, क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा आए हैं कस्टमर, तो इस वजह से। और इसके अलावा आ जाते हैं इसकी पार्टी की जानिब, ये यूनाइटेड की पार्टी है, ये सीमा की बाटी है। अब आवाज़ से आप खुद ही मालूम हो जाएगा, आपने फिर कहना कि यार देखें जी अरमीज भाई, देखें असल पे चीज़ का मियार होता है जो नज़र आता है। आप देखेंगे ना दोनों गाड़ियों को, तो आपको खुद ही आइडिया हो जाएगा कि क्या कहते हैं, क्या आइडिया है, ठीक है। इसके बाद ये सीवा वालों ने सीट लगाई हुई है बैक पे, ठीक है, और यूनाइटेड ने सीट नहीं लगाई, ठीक है दोस्तों, ये बैक पे सीट नहीं लगाई, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं ये दूसरी जानिब, ये देखें इधर आपको चेसी सही नज़र आ रही होगी डबल। ये छोटा लीवर होता है जो बैक गियर के लिए, ऊपर वाला लीवर फ्रंट रिवर्स गियर के लिए, ठीक है, दोनों का यही है। और ये हैंड ब्रेक यूनाइटेड वाले ने ऊपर लगाई हुई है। मैं आप पीछे से थोड़ा सा पीछा जाकर आपको दोनों का नीचे वाली पहले डिटेल बताता हूँ, फिर आपको आगे वीडियो कैरी ऑन करता हूँ जी। दोस्तों अब मैं आगे पीछे की जानिब, ये सिवा का लोडर की बॉडी का डिज़ाइन है, और ये यूनाइटेड का लोडर की बॉडी की डिज़ाइन है। दोनों की बॉडी अच्छी है, यूनाइटेड का थोड़ा डार्क रेड कलर है, जिसे हम क्लेजी कलर कह सकते हैं, और ये रेड कलर है। दोनों की शाइनिंग देखते हैं करीब जाके, ताकि आइडिया हो जाए जी, इसकी ये शाइनिंग देखें और ये सिवा की शाइनिंग। आपने मुझे नीचे कमेंट में बताना है कौन सी शाइनिंग ज़्यादा अच्छी है, ठीक है। अब आ जाते हैं इन दोनों के नीचे की जानिब, देखते हैं इन दोनों ने नीचे कौन सा मटेरियल यूज़ किया। देखें जी, ये देखें, ये नीचे शाख लगाए हैं इन्होंने, ब्रेक प्रेशर है, और कमानी के विंग्स हैं, एक दो तीन चार पाँच, दो चार, मुझे तो पाँच नज़र आ रहे हैं, लेकिन देखना पड़ेगा कितने हैं, दो चार एक पाँच, दोस्त देख के आप बता देना गौर से, ठीक है, कितने हैं। ये नीचे स्टपनी की जगह गई होती है, और स्टपनी भी लगाई होती है नीचे इन्होंने, ये हिस्सा है शाफट वाला, और इसके नीचे कुछ भी नहीं होता इतना खास, ठीक है। अब आ जाते हैं सिवा की जानी, ये नीचे स्टपनी की जगह दी हुई है नीचे, देखें जी, एक मिनट, एक दो तीन चार पाँच छः सात कमानी लगी हुई है सीवा के नीचे, और शाख भी लगा हुआ है नीचे साथ, यूनाइटेड ने भी शाख लगाया हुआ है, और पांच कमानी लगाई हैं, शायद छः हैं,
और शिवा ने साथ उमानी के पटे हैं और मोटे हैं थोड़े से ज़्यादा, और प्रेशर ब्रेक है दोनों की, और इनके नीचे बस इसकी बॉडी दोनों की उठाई जा सकती है पीछे से, ठीक है, हाइड्रोलिक जैक नहीं होता लेकिन उठाई जा सकती है। ये सीवा वाले एलईडी लाइट्स यूज़ करते हैं पीछे, जरा सा गौर से देख लेने, एलईडी लाइट्स यूज़ करते हैं और यूनाइटेड वाले सादी लाइट्स यूज़ करते हैं। अब ये पीछे से ये सीट आपको सही नज़र आ रही होगी और यूनाइटेड ने सीट नहीं लगाई। अब दोनों का फ़र्क आपके सामने आ गया दोस्तों, दोनों की बॉडी ऊंची है, ठीक है, अब यानी कि यूनिवर्सल साइज़ ही कह सकते हैं आप, क्योंकि सब कंपनियां ही बॉडी का साइज़ लगा रही हैं, ठीक है। और इसके अलावा दोनों ही ये टायर की जानिब, सॉरी टायर रह गया, और स्पेस बिल्कुल कम है, ये यूनाइटेड का और ये सीवा का। ये मेरी ना दाई जानिब राइट साइड पे यूनाइटेड का और ये सीवा का। अब सीवा का जो हिस्सा है वो बड़ा लग रहा है मुझे, ये देखें जी, बाहर भी की जानिब निकला हुआ है सीवा का और यूनाइटेड का थोड़ा सा अंदर की जानिब। दोस्त अब आपने मुझे ये बताना है कि आपको कौन सी गाड़ी अच्छी लगी, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और आपसे थोड़ी सी रिक्वेस्ट कर दूँ कि अगर आप ये ने अपनी ये गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो ये आपको स्क्रीन के ऊपर नंबर चल रहा होगा, उनसे रबता कर लीजिएगा। और बात यह है कि इसमें कोशिश करता हूँ कि वीडियो में आपको सारी डिटेल बता दूँ, लेकिन अगर फिर भी किसी के कोई चीज़ मिस होगी हो तो मुझे कमेंट में बता दें, आगे से वो भी मैं इंक्लूड कर लूँगा। दूसरी बात ये कि अगर देखें जी, मैं ज़्यादातर मैं कहता हूँ सबको व्हाट्सअप कर लिया करें, कॉल की नस्बत तो ज़्यादा बेहतर है, अगर कॉल ही करनी है तो कोई बात नहीं, तो पूछ लिया करें ये सीवा चैम्पियन बूस्टर गियर और सीवा प्राइमर मॉडल कौन सा भी आपको चाहिए तो आप कॉल करके ईज़िली बता सकते हैं। ये इसलिए मैंने कहा क्योंकि बाद में कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा डिस्कस करते हैं और बहुत ज़्यादा टाइम लेते हैं, दोबारा जो चीज़ें आपको मैंने वीडियो में बताई हैं वो दोबारा मुझे एक्सप्लेन करनी पड़ती हैं, तो माजरत के साथ टाइम की आपको मालूम है कि आजकल हर एक बंदे के पास टाइम कम है, इसलिए कि मैंने ये बात की है, लेकिन अगर आप किसी दोस्त को बुरा लगे तो माफ़ कर दीजिएगा, आपका दोस्त है। मलक रमीज़, अपनी दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।